We thank you, sir, for sneaking out your precious time for today's glorious event. Before switching over to the cultural evening, we would request our cultural head, Disha Mangal, to come forward and propose the vote of thanks. Thankfulness is the healthiest of all human emotions. The more you express gratitude for what you have, the more likely you will have even more to express. A delightful evening to one and all. On behalf of all, I deem it a great honor and privilege to stand before you to propose a word of gratefulness for being with us this evening and making us feel proud. I would like to take this opportunity to place on record our hearty thanks to our honorable chief guest for presiding over this colorful festivity. Thank you, sir. We are greatly encouraged by your gracious presence and immensely benefited by your inspiring address. I wish to thank all the dignitaries for being kind enough to accept our invitation amidst their busy schedule. On behalf of everybody present here, I extend my sincere thanks to all. I add a sense of indebtedness to the members of our school managing committee, the lifeblood of our school, always working towards the betterment of the school and students. It is needless to say that today's program would have not been a grand success without their cooperation. With deep reverence and gratitude, we place on record the effort made by our dear parents. We thank you for being the key players in our success story. Heartfelt thanks to our principal. It is your vision, leadership, and scrupulous planning that has brought everything possible on this campus. Thank you, sir, for designing the world future of learners. It is high time to light the candles of thankfulness to all the teaching and non-teaching staff. With deep reverence and acknowledgement, I thank our teaching and non-teaching staff for guiding us, inspiring us, and helping us fill colors in today's event. Thank you for your unflinching support. For some, volunteering is about giving, but for the likes of you, it is a way of living. With deep and genuine recognition within our hearts, please accept our warmest thank you. We also extend our heartfelt thanks to our energetic and enthusiastic participants who are the central focus of not only today's event, but every moment of your stay in this temple of learning. We are very sure that your every action on the stage today evening will be leaving us mesmerized. At last, we thank all the ushering staff members. Thank you for your kind gestures. You helped right through the way. We just have heartfelt thanks to say. Once again, we thank one and all directly or indirectly involved in the program. Thank you, everyone, for your valuable presence this evening. Without taking much of a time, permit us to start the cultural program. Anushka, do you feel some turbulence around here? Yes, I do. Heartbeats have gone up, and everyone is eager to sink into the depth of music, song, lights, and joy. Well, here you are today. We will have a rainbow of cultural programs prepared under the able stewardship of our teachers. Hope you enjoy the joyous evening ahead. Thank you. Namaskar.
भारतीय विद्या भवन विद्याश्रम प्रताप नगर की इस सुवासित सुरम्य सुहावनी संध्या में मैं ध्रुविका गुप्ता हेड गर्ल और मैं स्नेहल शर्मा हेड गर्ल संपूर्ण विद्याश्रम परिवार की ओर से आप सभी का सुरुचिपूर्ण स्वागत करते हैं। शिक्षा के पुष्पों से महकती भारतीय विद्या भवन की इस धरती पर यूं तो संपूर्ण भारत व विदेशों में सुगंध का ही साम्राज्य है, पर जयपुर में 10 वर्ष पूर्व ये जो अंकुर फूटा था उसका ये 10वां कमल पुष्प वार्षिक उत्सव के रूप में 200 दिशाओं को अपनी भावभीनी सुरभि से सुरभित करने आज आप सबके सामने प्रस्तुत है, जिसमें हमने आज की युवा पीढ़ी की सोच की उलझनों को कुछ अलग ढंग से आपके सामने प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। पर ध्रुविका, युवा पीढ़ी के बारे में तो सभी जानते हैं कि वे किसी की मानना नहीं चाहते, बस अपने मन की ही करना चाहते हैं, तो क्या हम इनकी मनमानियां दिखाने वाले हैं? नहीं स्नेहल, माना कि आज की युवा पीढ़ी किसी की सुनना नहीं चाहती, अपने बनाए नियमों पर ही चलना चाहती है, पर इतिहास गवाह है जब भी किसी क्षेत्र में क्रांति की आवश्यकता पड़ी है तब इसी युवा पीढ़ी ने आगे बढ़कर अपने खून से क्रांति को सींचा है। पर आज तो क्रांति की जरूरत नहीं, सब कुछ अच्छा ही चल रहा है, नियमों के मुताबिक ही चल रहा है। नहीं स्नेहल, हर समय हर समाज में इसकी आवश्यकता होती है, बस जरूरत है तो राह दिखाने वालों की। तो फिर हम भी अपने दर्शकों को ले चलते हैं क्रांति की इस चमक से मिलाने, तो आइए हमारे साथ। अभी तो मैं पैदा नहीं हुआ हूँ, अब ये नाटक कहाँ से सीख कर आऊँ? बुजुर्ग जब बात कर रहे हो तो अपना सर किस तरह हिलाऊं, इस तरह हिलाऊं या इस तरह हिलाऊं? वाह वाह, क्या बात कही है भैया तुमने, बुजुर्ग जब बात कर रहे हो तो मैं अपना सर किस तरह हिलाऊं? वाह वाह। अरे अमिता अमिता, आई फाइंड इट रियली स्ट्रेंज, जब हमारे बुजुर्ग हर बात में अपना समर्थन चाहते हैं, वे सोचते हैं कि हम उनकी हर गलत सही बात को स्वीकार करें। स्वीकार ही ना करें, उनको फॉलो भी करें। वाह, जैसे ऊपर वाले ने हमारे भेजे में भूसा भर दिया है, हम तो जैसे कुछ सोच ही नहीं सकते। अरे आकाश, अमिता, नाश्ता तैयार है, तुम्हारे स्कूल के फंक्शन के लिए देर हो जाएगी। अब देखो मम्मी का ऑर्डर हुआ है तो तुरंत फॉलो करो, तनिक सी देर हुई नहीं कि आसमान सर पर उठाया नहीं। मम्मी प्लीज, अभी फंक्शन में काफी देर है, आखिर आज हमारा फेयरवेल है, वी आर आल्सो इंपॉर्टेंट, थोड़ा वेट करो। हाँ, हम लोग काम की बात कर रहे हैं। ऐसे भी क्या काम की बात कर रहे थे? मरी गपबाजी से फुर्सत मिले तो कुछ काम करोगे ना? अरे मम्मी, आप तो बेकार में ही नाराज होती हो, आओ आप भी चर्चा में शामिल हो जाओ। मुझे फुर्सत नहीं है, बहुत से काम निपटाने हैं। अरे व्यर्थ में अपना मूड बिगाड़ने से क्या फायदा? मैं क्यों अपना मूड खराब करने लगी? तुम लोग मेरी कदर नहीं करते तो क्या, दुनिया तो करती है, आखिर एक समाज सेविका हूँ, वो तो घर और तुम लोगों की जिम्मेदारियों के कारण। खैर छोड़ो, तुम्हें बताने से क्या फायदा? वो क्या है ना मम्मी, कि थोड़ी देर में हमारे दोस्त आने वाले हैं, उन्हीं का इंतजार कर रहे हैं, और तब तक पापा भी घूम कर आ जाएंगे। ओहो, तो ये बात थी, पहले नहीं बता सकते थे, शायद कोई अच्छा नाश्ता तैयार कर लेती। ओहो मम्मी, वे हमारे दोस्त है, कोई मेहमान तो है नहीं, जो हम खाएंगे वही वे भी खाएंगे, चिंता ना करो, बस चाय जरूर गर्मा गर्म मिलनी चाहिए। अच्छा अच्छा, आने दो अपने दोस्तों को, लेकिन मैं अधिक देर इंतजार नहीं करूंगी, मुझे जाना है। बुजुर्ग जब बात कर रहे हो तो मैं अपना सर किस तरह हिलाऊं, किस तरह हिलाऊं? आ गए आप लोग। अरे लता, तुम तो इस साड़ी में जच रही हो, तुमने कब सीखा साड़ी पहनना? अरे मम्मी ने पहनाई है, और सभी फेयरवेल के दिन ही तो पहनते है ना, तुम्हें भी तो आंटी ने ही पहनाई होगी। अरे आकाश, ये क्या गा रहे थे, कौन सी नई पोएम लिखी है? अरे मैं तो बस यूं ही आज के फंक्शन की रिहर्सल कर रहा था, कि हम बड़ों की हर बात पर सिर हिलाना कैसे सीखे। पर इसका आज के फंक्शन से क्या लेना देना? अरे भूल गया, हर साल की तरह इस साल भी हमें लेक्चर सुनाए जाएंगे, घर में तो हम वैसे भी रोज ही सुनते हैं, आज वहाँ स्कूल में भी सुनेंगे। अरे कोई हमसे क्यों नहीं पूछता कि हम भी कुछ कहना चाहते हैं? करेक्ट, और हम कुछ कहते हैं तो नादान कहकर रोक दिया जाता है, आखिर हम बड़ों का आदर करते हैं लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि बच्चे हैं। ओहो, आज तो बच्चों का फेयरवेल भी है, काफी देर हो गई। अरे तैयार नहीं हुए तुम लोग, कोई जरूरी बात चल रही है क्या? नमस्ते अंकल। नमस्कार बेटा। नथिंग सीरियस अंकल, हम नई पीढ़ी की सेल्फ रिस्पेक्ट की बात कर रहे थे,
कि आप आ गए और बात का फ्लो ही टूट गया। अरे टूट गया तो फिर से जोड़ा जा सकता है उसे। बेटा अमिता तुम ही बताओ क्या बात हो रही थी। कुछ नहीं पापा, वो आकाश भैया बुजुर्गों की हर बात पर सिर हिलाना सीख रहे थे। अच्छा, वो क्या है ना पापा कि यंग जनरेशन की सोच में धीरे धीरे चेंज आ रहा है, वो अब बड़ों की हर बात का सपोर्ट करने को तैयार नहीं है। तुम्हारा मतलब ये है कि श्रद्धा का रास हो रहा है? हाँ, श्रद्धा का अर्थ है अंधविश्वास, और हम कोई अंधविश्वास का समर्थन नहीं कर सकते। नहीं आकाश, तुम्हें धोखा हुआ है, श्रद्धा का अंधविश्वास कभी नहीं हो सकता। क्यों अंकल, क्या श्रद्धा ये नहीं कहती कि जिसके प्रति श्रद्धा रखो उसकी हर बात मानो, उसके एथिक्स को वर्ड टू वर्ड फॉलो करो? नहीं, श्रद्धा ऐसा कभी नहीं कहती। हर बात को पहले अनुभव की कसौटी पर कसो, यदि सही उतरे तो उसके लिए श्रद्धा रखो। अगर हम व्यर्थ में ही अंधविश्वास में पड़े रहे तो इसमें बेचारी श्रद्धा का क्या दोष है? आप तो हमारी बात का सपोर्ट कर रहे हैं अंकल। जो बात ठीक है उसका सपोर्ट करना भी चाहिए। अरे आप लोगों को फंक्शन में भी तो जाना था, देर हो जाएगी, जल्दी नाश्ता कर लीजिए। हाँ हाँ, चलो चलो, बहुत देर हो गई। तैयार हो तुम लोग? मैं भी आता हूँ। हाँ, फंक्शन में छोटे छोटे बच्चों ने और हमारे जूनियर्स ने अच्छी अच्छी प्रेजेंटेशंस की होंगी। I don't wanna be late. हाँ, हमने भी तो कितने साल ऐसे 12th के बच्चों को फेयरवेल दिया है, तो हमारे लिए भी तो कुछ स्पेशल ही होगा। वो तो है, चलो चलो। नमस्कार, I welcome you all to Ashirvachanam, where you will be guided and enlightened towards the path of success. This day has a great significance as it not only marks the end of school life, but also be the beginning of new era of life. The joy and contentment derived from listening bhajan is unparalleled. Rather than being a performance in which the audience listens to musicians, it is a participatory spiritual practice in which everyone is encouraged to sing and express their inner joy. For the same, I would request you all to join us for a first performance. Ah
It was indeed a soulful performance. Please put your hands together for these young talented singers. Next, we have tiny toddlers of Balwadi, followed by students of classes first and second, coming on the stage to take you on a musical journey to your old school days.